बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम। अल्लाह ताला आप सबको अपनी रहमत के हिसार में रखे। मैं हूँ सोबिया और आप देख रहे हैं सोबिया स्लीका स्टाइल। मौसम चेरी का है तो मैंने सोचा क्यों ना चेरी के साथ थोड़ा सा इंजॉयमेंट की जाए और वीडियो और रेसिपी आपके साथ शेयर की जाए। तो मैं यहाँ बनाऊंगी आज एक चेरी का जूस और साथ में मैं बनाऊंगी चेरी के साथ आइसक्रीम शेक। ठीक है, और दोनों की रेसिपी आपके साथ अच्छी सी शेयर करूंगी। पहले चलते हैं अपनी फर्स्ट नंबर की रेसिपी की तरफ। यहाँ मैंने ले ली है चेरी। चेरी को धो लिया है और धो के अभी मैंने इसके सीड नहीं निकाले, सिर्फ इसकी जो ऊपर डंडी होती है वो रिमूव कर दी है। आप चाहे तो इसके सीड भी निकाल सकते हैं, लेकिन मैंने क्योंकि इसको पकाना था तो सीड आराम से इसके बाहर निकल आने थे। सिर्फ इसकी डंडियाँ तोड़ी हैं, वॉश किया है और इसको सेपरेट कर लिया है। ठीक है, यहाँ पे भी मैं लूँगी एक सॉस पैन के अंदर मैं शामिल करूँगी ये सारी चेरीज। ठीक है, और साथ में मैं इसके शामिल कर दूँगी तकरीबन ये देखिए 1 गिलास पानी मैंने अभी डाला और थोड़ा सा मैं और डालूंगी, तकरीबन ये 1 गिलास के करीब ही और है। 2 गिलास टोटल मैंने इसके अंदर पानी की शामिल किए हैं और ये 3 से 4 खाने के चम्मच चीनी है। ठीक है, साबुत चीनी वो डाल दी है और ये लेमन जूस है, ये पूरा 1 लेमन का जूस है वो मैंने इसके अंदर शामिल कर दिया। इसको अच्छी तरह से पकाएंगे, तकरीबन 10 मिनट के लिए मैंने इसको पकाया था और ये बहुत अच्छी सी स्मूथ सी गल गई थी, नरम हो गई थी, लेकिन बहुत ज़्यादा सोगी मैंने नहीं की थी इसको। ठीक है, सिर्फ 10 मिनट के अंदर अंदर ये देखिए एक बॉयल जस्ट आया था इसके अंदर, तो मैंने चूल्हे को रिमूव कर दिया था, बिल्कुल मतलब कि ऑफ कर दिया था। ठीक है, यहाँ पे देखिए कलर कितना खूबसूरत इसका निकल के आया है और चेरीज हमारी गल चुकी हैं। चूल्हे का फ्लेम मैंने बंद कर दिया है और अब मैं इसको करूँगी ठंडा। ठंडा करने के बाद हमारी जो रेसिपी है वो स्टार्ट होगी। अभी मैंने एक पार्ट इसका कंप्लीट कर लिया है। ये देखिए जी, कलर देखिए कितना खूबसूरत रेड कलर है जो इसके अंदर आया है जी। अब मैं करूँगी इसको ठंडा अच्छा सा और फिर ये चूल्हे का बंद फ्लेम बंद करने के बाद मैंने 2 लेमन के जो ऐसे इसका मैंने जूस नहीं निकाला था, सिर्फ इसके अंदर डाल दिया था और ये हल्का हल्का अभी पक रहा है और इसको दोबारा से मुझे लगा कि मैं इसको एक बॉयल कर लूँ, वो किया है। अब उसको मैंने ठंडा कर लिया, जो चेरी से हमने गर्म की थी उसको मैंने अच्छी तरह से बॉयल करके तो ठंडी कर ली है। अब हम इसका निकालेंगे सिरप। सबसे पहले इसके सिरप को हम अलग करेंगे। ये जो इसका जूस है इसको स्टेन कर लेंगे अच्छे तरीके से। ये देखिए जी, कलर देखिए किस कदर रेड है और यही जितना ये आप पिएंगे उतना ही आपके अंदर भी इतना ही रेड कलर का ब्लड बनेगा। ठीक है जी, यहाँ पे हम करेंगे इसको एक छोटी सी बॉटल के अंदर हम डालेंगे इस जी जो हमने जूस बनाया है चेरी का वो, ताकि हम जब इसको ग्लास के अंदर डालें तो ग्लास साइडों से गंदा ना हो। ठीक है, अगर आप वैसे इसको बगैर किसी बॉटल के भी डाल सकते हैं ग्लास में तो इट्स ओके। ठीक है जी, ये छोटी सी बोतल थी मेरे पास, इसके अंदर मैंने इसको निकाल दिया। तकरीबन ये मेरे पास 2 ग्लासों के लिए काफ़ी था और बाद में अगर जो मैंने मुझे बनाना हुआ तो मैं मज़ीद इसके अंदर डाल लूँगी। आप करेंगे हम इसको साइड पे और लेंगे हम अपने ग्लासेस। ठीक है, ग्लासेस के अंदर डालेंगे बर्फ़। ये देखें ग्लास मैंने ले लिए हैं और इसके अंदर हम डालेंगे अच्छी खासी किस्म की बर्फ़, क्योंकि सबसे पहले बर्फ़ इसके अंदर जाएगी। आपने बर्फ़ का सबसे ज़्यादा इसके अंदर इस्तेमाल रखना है। यहाँ पे मैं डालूँगी दोनों ग्लासों के अंदर आइस को, ये देखिए। ठीक है, और इसके अंदर जाएगा ये सिरप, क्योंकि इसके अंदर चीनी भी शामिल है और क्या कहते हैं इसके अंदर थोड़ा सा हमने जो लेमन है ना वो भी ऐड कर दिया हुआ है, तो इसका बहुत ही मज़े का फ्लेवर बनेगा। ये देखिए, अब आइस के ऊपर हम डालेंगे ये इस सिरप को। ये तकरीबन मैं इसको नीचे तक भर दूँगी, ये देखें। और बाकी का जो बचा है वो दूसरे ग्लास में, मैंने दोनों ग्लासेस थोड़े से डिफरेंट दिए हैं ताकि दोनों की खूबसूरती थोड़ी सी चेंज लगे। लेमन के स्लाइसेस देंगे, इसके सीड मैंने निकाल लिए हैं और स्लाइसेस के अंदर डाल दिए हैं। ठीक है, दो दो तीन उधर डाल दे, हर ग्लास के अंदर 1-2 स्लाइस आप डाल दें, लेकिन मेक श्योर करें कि सीड ना डालें उसके अंदर। थोड़ी सी 7 अप ये जो सोडा होता है मैंने वो लिया, आप चाहे तो प्लेन सोडा भी ले सकते हैं किसी भी कंपनी का, इससे कोई ख़ास फ़र्क नहीं पड़ेगा, हमें सिर्फ जस्ट सोडा चाहिए। ये देखिए जी, कितना झटपट सा हमारा ये जो चेरी सोडा है वो रेडी हो गया है और ये बहुत ही मज़े का, बहुत ही रिफ़्रेशिंग था। और सबसे बड़ी बात, इसको पीने से एक तो स्किन आपकी बहुत अच्छी होती है और दूसरा ब्लड भी इसके साथ बहुत ज़्यादा बनता है। ठीक है, इसीलिए आप कोशिश करें कि इसको ये जो क्योंकि सीज़न है चेरी का, तो आप ज़्यादा से ज़्यादा चेरी को अपनी डाइट के अंदर शामिल करें। ये देखिए, इसको मैंने मिक्स किया है सोडे के साथ। अगर आप चाहें तो जूस को नीचे बैठे रहने दें और सोडा ऊपर से डालें। सर्विंग इसी तरह से 2 कलर के अंदर करें, बहुत ही खूबसूरत लगेगा।
और अब हम चलेंगे अपनी सेकंड रेसिपी की तरफ। ये देखिए जी, मैंने 3 ग्लास रेडी किए थे और सेकंड रेसिपी की तरफ चलते हैं कि वो हम किस तरह से बनाएंगे। जी, अब देखें जो चेरी बच गई थी, उसके हम क्या करेंगे, उसको ये देखिए स्टेनर के अंदर जो चेरीज़ बच गई थी, सिरप हमने उसका जो जूस था वो रिमूव कर लिया था। अब हम निकालेंगे इसके अंदर से सीड। यहाँ क्योंकि ये गली हुई चेरीज़ है, बहुत ही आराम से इस तरह से मैंने दबाया और ये देखें सीड अलहदा हो गया। इसी तरह से ये सारे सीड मैंने निकाल लिए चेरी के अंदर से और ये जो चेरी का पल्प है ना, इसको मुझे ब्लेंड करना है बहुत अच्छा सा। ठीक है? ये देखें इसके सीड हमने निकाल दिए हैं। अब हम डालेंगे इसको ब्लेंडिंग जार के अंदर और इसका करेंगे एक स्मूथ सा पेस्ट रेडी रेडी करेंगे। अभी मैं सारा नहीं डालूंगी क्योंकि मुझे अभी ज़्यादा नहीं चाहिए था। ये देखें जी, मैंने 2 तकरीबन चम्मच इसके अंदर डाल दिए हैं और अभी भी ये अच्छा खासा था। इसके साथ भी बहुत ज़्यादा ये तकरीबन 3 ग्लास आराम से मिल्क शेक के जो आइस शेक है वो बन गए थे। थोड़ा सा दूध डाला है क्योंकि अभी दूध मैं ज़्यादा नहीं डालूंगी, वरना ये अच्छा सा शेक नहीं होगा। तकरीबन मैं 3-4 चम्मच, ये छोटे-छोटे से चम्मच है, ये मैं इसके अंदर चीनी के डालूँगी। ये देखें जी, ये शुगर पॉट का ही स्पून था, बिल्कुल छोटा सा चम्मच था, ये मैंने इसके अंदर डाली है। देखिए साइज़ देखिए बिल्कुल छोटा सा चम्मच है, वो मैंने 3 इसके अंदर डाल दिए हैं। क्योंकि चेरी को भी मैंने पहले भी इसके अंदर चीनी ऐड की हुई है और बाकी दूसरी आइसक्रीम भी इसके अंदर जाएगी जो कि ऑलरेडी मीठी होती है। इसको अच्छी तरह से हम इसको ब्लेंड करेंगे, ये देखिए, और साथ ही इसका कलर देखिए कितना खूबसूरत आ रहा है। इसको अच्छा सा ब्लेंड करेंगे ताकि ये जो चेरी है वो बहुत फाइन हो जाए और स्ट्रॉ में इतनी इसको स्मूथ होनी चाहिए कि स्ट्रॉ के अंदर ये अटके नहीं। ठीक है? ये देखिए कलर देखिए साथ साथ जैसे जैसे वो ब्लेंड होता जा रही है चेरी, उतना ही कलर इसका देखिए कितना खूबसूरत आ गया है। ये देखिए मैं सारी चीज़ें पीछे करके आपको दिखाएंगे। अब हम डालेंगे इसको अपने ग्लास के अंदर। सबसे पहले हम इसके अंदर ये देखें, ये डालेंगे हम इसका दूध, चेरी वाला दूध डालेंगे। चाहे तो आप पहले आइस डाल दें या फिर पहले दूध, एक ही बात है। और अगर आप चाहें तो बर्फ़ को दूध के अंदर, ये जो चेरी वाला दूध है इसके अंदर डाल के भी ब्लेंड कर सकते हैं आप। ये देखिए जी, ठीक है। अब मैंने डाली इसके अंदर आइस और बाकी सिर्फ जस्ट रहेगी अब हमारी मज़ेदार किस्म की आइसक्रीम इसके अंदर। ये ग्लास के ऊपर मैंने चेरी लगा दिया खूबसूरती के लिए और साथ में वनीला आइसक्रीम का 1 से 1.5 जो स्कूप है वो इसके अंदर जाएगा। ये प्लेन क्योंकि डार्क कलर का दूध है, थोड़ी-सी वाइट हम डालेंगे तो वो बहुत ही खूबसूरत, कलर भी खूबसूरत आएगा। ये देखें, ठीक है? कितना प्यारा ग्लास लग रहा है। आपने भी बनाना है और बना के फीडबैक ज़रूर देना है कि आपको कैसी लगी है। दुआ में याद रखिएगा। अल्लाह हाफ़िज़।